के पकेगी और हम 12 बजे इसको खाएंगे और 1 बजे घर जाएंगे। यार वो तो हमने निज़ाम किया ही नहीं है साहब। अस्सलाम वालेकुम भाई और उनकी बहनों, ये आज का हम व्लॉग शुरू कर रहे हैं और ये हम मुर्गियाँ बना रहे हैं। ठीक है कि अभी बट्टा बनी हुई है, तो ये अभी बट्टा बनी है हो गई है। ठीक है, ये नील उस्ताद है हमारे, ठीक है, वो जुबैर भाई हैं, राज साहब हैं, ये लियान भाई हैं, ये वो क्या नाम है भाई सरदार सामा साहब हैं ये हमारे। ठीक है, ये लियान भाई प्याज टमाटर काट रहे हैं और ये धनिया है और ये आप तो इसको जानते ही है, ये क्या है, ठीक है, ये मिर्चे हैं, ठीक है, और ये भी हम मुर्गी बना के हमारे साथ रहिएगा। फिर ये नाले पे आए हुए हम नाले पे आ गए, हमने ये अपना सारा तमाम किया, तो हमारे साथ रहिएगा जब हम खाएंगे तो आपको दिखाएंगे। जितनी मेहनत की बढ़ाने जाना प्रोग्राम शुरू किया है। आगे 2 खीरे खा के अपना मानी पुत्र नवी पिस्टल आंदी राती तू मोरा कीता से जबारे रे कादी करो दाल लड्डू बासो ओए पानी भी बस पानी भी बस
तो अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों, यहाँ पे हमारा व्लॉग एंड हुआ। तो मिलते हैं अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।